की जरूरत नहीं है। रोटियां लाओ, रोटियां भी ले आए। कुछ भी नहीं। आपका नाम क्या भाई? क्या जहीर शाह? तनवीर शाह। क्या अच्छा, ये कब तक कैंप होता है? जैसे अब कल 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 इस टाइम तक हमारे पास कैंप होगा? नहीं, आप 12 बजे तक। 12 बजे। 12 बजे अगर मिसाल के तौर पे टाइम है और दूसरे लोग आएंगे। अगर मिसाल के तौर पे हम इधर दिन को आए होते 12 बजे, मिसाल के तौर पे, तो 12 से नेक्स्ट डे 12 तक होता है। हाँ वो तो फर्ज की आप आज सुबह सवेरे भी आ जाते ना, फिर भी सुबह 11 बजे भी आओ, 12 बजे खाली करना है। चेकआउट टाइम ये हर होटल हर रोड में यही होता है। चेकआउट टाइम पीसी चले जाओ, जिधर मर्जी चले जाओ, टाइम होता है 10 बजे 11 बजे। आप यहाँ पे वो गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं? गवर्नमेंट है। अच्छा, बड़ी ज़बरदस्त जगह है वैसे। ये आपका व्लॉग भी बन रहा है, ये देख रहे हैं, आपका व्लॉग बन रहा है और इसलिए बातें सच यही करनी है। ये हो गया बात जाएगा। नेट पे जाना चाहिए सर। नेट पे जाएगा सर। मुझे बताती है आप। ये तभी तो नहीं बोल रहे हैं, मैं दांत से सही मेरे वैसे ना कवर है, कवरेज हो रही है। मैं भी कवर कर ये रहा। मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। अब सच होता है। और क्वेश्चन पूछिए। जाते हैं आप तो अपने टेंट में जाएं बस। अच्छा ये बताइए तनवीर साहब, यहाँ पे मुंशी टॉप में जाना हो, मंशी टॉप का यहाँ से ही जाते हैं। हाँ नहीं जाना है, मैं मिसाल दे रहा हूँ। क्या चीज़? चलो कमरे में चले। चलें कमरे में? चलिए आप कर लें जो कुछ अपनी कार्रवाई करें। अभी अनाउंस कौन से यार बैठो कोई नहीं। मंशी का रास्ता इंटरव्यू लेना चाहिए। यहीं से जाता है ना। आ जाता है। और कल मेरा तो ट्रैक पे भी हो जाएगा। तकरीबन लग जाएंगे 2 से 2.5 घंटे। यहाँ पे कितने एम्प्लॉयज़ हैं? कितने मतलब? यहाँ पे हम 6 लोग हैं। 6 लोग हैं। और ये जो भाई साहब हैं यहाँ पे एम्प्लॉई हैं क्या? जी वाले हाँ जी, नहीं, ये तो हमने रखे हुए हैं एज ए गाइड। एज अ गाइड। ये लोगों को लेकर गाइड के कितने चार्जेस लेते हैं? ये मंशी टॉप का 1000-1200 इस तरह लेते हैं। पूरा दिन लग जाता है ना, आप लोगों के साथ ही होगा फिर होगा। अच्छा सुबह लेकर जाता है, फिर शाम तक आपको सैर आइडियल पॉइंट दिखाएगा। अच्छा। मंशी टॉप तो बहुत व्यू वाली जगह है ना, तो भी वो नहीं है। लेकिन जो ट्रैक पर आएगी जगह वो भी बताई जाएगी। और ट्रैक भी बहुत व्यू वाला। चलें चीज़ें खाएं। इस टाइम रात के 8 बज रहे हैं और काफ़ी अच्छा मौसम है। इतनी ज़्यादा ठंड नहीं है जितनी ठंड झारखंड में थी। यहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड नहीं है। यहाँ पे बिल्कुल पुरसुकून और ख़ामोशी है। आप जो सामने देख रहे हैं सिर्फ आपको यही लाइट्स नज़र आएंगी, उसके अलावा यहाँ पे लाइट्स का कोई ऐसा इशू नहीं है। अभी जो है हमने रात को खाना वगैरह खाया, खाना खाने के बाद यहाँ पे बोन फायर थी। मैं आपको अभी बोन फायर की तरफ ले चलता हूँ, वहाँ पे आपको दिखाता हूँ और उसके बाद मैं आपको कैंप की तरफ ले चलता हूँ और मैं अपना कैंप भी दिखाता हूँ जहाँ पे हमने रात को स्टे किया।
नाम उन कर देना जाए जाए ले इमरान साहब मेरी बात सुने आप लेटे और क्या हो गया? ओहो अच्छा जी इमरान साहब आज सो जाए। आज इन्होंने बहुत खेलना है खेड़ियां पान लो जी पूरी रात ही ये ले रहा था। क्या ले क्यों तो किया ये ले ये सही है वैसे रुलते गया बच्चा से खुल गया यहाँ पर तो ठीक क्या थी शीतला है इमरान साहब आप बिल्कुल अभी वो डॉन लग रहे हैं।